गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज नवोक। मेरा चैनल का नेम है बाइक इन्फॉर्मेशन। बाइक के बारे में थोड़ी जानकारी आप लोगों को देंगे हम। बारिश के टाइम में इस जगह से बहुत साउंड आता है, ठीक है। इस साउंड को मारने के लिए WD-40 यूज़ करेंगे। अगर WD-40 आपके पास नहीं होगा तो थोड़ी सी मोबिल भी, इंजन ऑयल भी यहाँ पे दे सकते हो। देने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मेरा पहले चेन का साउंड कुछ अलग था, मैंने WD-40 यहाँ पे यूज़ किया है तो मेरा साउंड पूरा चेंज हो गया। इस जगह से साउंड आने का एक ही मतलब है, बारिश के टाइम में यहाँ पे पानी आता है, ठीक है। तो पानी यहाँ बैठ के थोड़ा सा जंग पड़ जाता है, तो उस जंग को हटाने के लिए WD-40 और नहीं तो इंजन ऑयल देने से जंग चला जाएगा, तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ये वीडियो मेरा पहला वीडियो है। आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक करना मत भूलिए। ओके, थैंक यू।